नमस्कार, मैं आशा पांडे जन सरोकार के इस मंच से कविता जब बोलती है इस कार्यक्रम के तहत अपनी कविताओं का पाठ करने चल रही हूँ। मेरी पहली कविता का शीर्षक है बड़ा कौन। तुम बड़े गर्व से पूछते हो, बताओ धरती बड़ी है या आकाश, नदी बड़ी है या सागर। मैं मुस्कुरा देती हूँ तुम्हारा आशय समझ। तुम बड़े गर्व से पूछते हो मुझसे, बताओ धरती बड़ी है या आकाश, नदी बड़ी है या सागर। मैं मुस्कुरा देती हूँ तुम्हारा आशय समझकर। तुम्हें क्यों है इतनी शंका, तुम्हें क्यों है इतनी शंका कि सृष्टि के आदि से अब तक बिना प्रतिवाद के स्वीकारी है हमने तुम्हारी श्रेष्ठता। लेकिन आज जब तुम पूछते हो तो कहती हूँ मैं भी बड़े आदर के साथ कि बड़ा तो आकाश है, लेकिन आश्रय धरा ही देती है। और बड़ा तो सागर है, किंतु प्यास नदी ही बुझाती है, प्यास नदी ही बुझाती है। अगली कविता शीर्षक है मैं एक नदी। आप इसे नदी के परिप्रेक्ष्य में या स्त्रियों के परिप्रेक्ष्य में दोनों तरह से समझ सकते। मैं एक नदी, तटों बांधों का नियंत्रण सहती, दुख को समेटती, सुख को बिखेरती, सींचती उगाती, अनवरत श्रमरत। मैं एक नदी, तटों बांधों का नियंत्रण सहती, दुख को समेटती, सुख को बिखेरती, सींचती उगाती, अनवरत श्रमरत। मुझे डुबाने का प्रयास सतत जारी, है, किंतु मैं स्थिर हूँ। आता है उफान अंतस में मेरे, भी, किंतु संयम रख लेती हूँ ताकि कल कल की स्वर लहरी का संगीत फूटता रहे और पथिक ले सके विश्राम मेरे आंचल। फूटती रहे असंख्य प्रेम धाराएं जो हरा भरा कर दे सूखे बंजर हृदय। सूखती रहे असंख्य प्रेम धाराएं, फूटती रहे असंख्य प्रेम धाराएं जो हरा भरा कर दे सूखे बंजर हृदय को। युगों युगों से पाला गया यह भ्रम, कि रोक देंगे मेरी निर्वाध गति को, कोसती रही मैं खुश हूं। क्रोध में उफन पड़ू और डुबो दू ब्रह्मांड, यह शक्ति है मुझ। क्रोध में उफन पड़ू और डुबो दू ब्रह्मांड, यह शक्ति है मुझ में, किंतु सृष्टि चलती रहे और सभ्यताएं फैलती रहे, इसलिए मैं स्वयं ही डूबती हूँ और डूबती ही जा रही हूँ स्वयं की अथाह गहराई। अगली कविता शीर्षक है नियति। मैं कसकर जकड़ लेती हूँ बंदिशों को अपने आसपास, बुनती हूँ संस्कारों का जाल और उलझ जाती हूँ सभ्यता का लबादा ओढ़। मैं कसकर जकड़ लेती हूँ बंदिशों को अपने आसपास, बुनती हूँ संस्कारों का जाल और उलझ जाती हूँ सभ्यता का लबादा ओढ़कर। यह जरूरी है मेरे लिए, क्योंकि मैं औरत हूँ, मेरे प्रामाणिक होने की यही निशानी। मेरे अंदर की सोन चिड़ैया फड़फड़ाती है पंख अपने अस्तित्व की पहचान की, लिए, किंतु मैं प्रतिपल काटती हूँ उसका पंख, घोटती हूँ उसका वजूद और जीती हूँ जीवन भर शालीनता के पिंजरे में घुट घुट कर। अगली कविता नन्ही बच्ची। नन्ही बच्ची आसमान से तोड़कर चांद सितारे टांगती है अपनी फ्राक के घेरे में, चांद सितारे टांगती है अपनी फ्रॉक के घेरे में।
बिना सुई धागा के ही, उड़ती है आसमान में बिना पंख के, खिलखिलाती है बात में बात। नन्ही बच्ची यह सब कर सकती, नन्ही बच्ची यह सब कर सकती है, क्योंकि उसकी कल्पना प्राणवान है, भावना प्रेम से लबालब, उसकी बुद्धि पर जमाने की जंग अभी नहीं लगी है। नन्ही बच्ची, कुछ कविताएं अपने दूसरे संग्रह बिखरा रंग सिंदूरी से, जो कुछ मात्राओं में है, छंद में है। पहली कविता है आंसू और सागर। आंसू समुद्र से, सागर से प्रश्न कर रहा है, सुनामी के बाद की ये कविता है, उस घटना से रिलेट करें तो ज्यादा ये। हे उदधि जलधि हे महाधीर, हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर। हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर, तुम खारे जल की महाराशि, मैं खारे जल की चंद बूंद, तुम गरज रहे निज गौरव पर, मैं मिटता तट पर आंख मूंद। हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर, तुम गहरे हो गंभीर जलधि, तुम गहरे हो गंभीर जलधि, मैं गहरे दुख से बहता हूँ। तुम गहरे हो गंभीर जलधि, मैं गहरे दुख से बहता हूँ, तुम युग युग से आप्लावित हो, मैं मिटकर जीवित रहता हूँ। हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर। तेरी लहरों का काल नृत्य, तेरी लहरों का काल नृत्य, लेता है सुख को तुरत छीन, मैं हाहाकार मचा कर भी, बहता नैनों से मौन धीर। हे उदधि जलधि महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर। तुम उमड़ो तो जीवन ले लो, तुम उमड़ो तो जीवन ले लो, मैं उमड़ू तो दुख हो व्यतीत, तुम शीतल लगते हो केवल, मैं लेता सबका हृदय जीत। हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर। तुम रत्न भरे रत्नाकर, तुम रत्न भरे रत्नाकर हो, बस इसी गर्व से रहे फूल। तुम रत्न भरे रत्नाकर हो, बस इसी गर्व से रहे फूल, समृद्धि नहीं जोड़े दिल को, समृद्धि नहीं जोड़े दिल को, इसको तुम शायद रहे भूल। हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर। तुम मोती माणिक देते हो, तुम मोती माणिक देते हो, कारण इतना ही रहे झूम। तुम मोती माणिक देते हो, कारण इतना ही रहे झूम, मैं प्रेम रत्न से ओत प्रोत, लेता हूँ सबके अधर चूम। हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर। तेरा मेरा निर्माण सहज, तेरा मेरा निर्माण सहज, होता है केवल पानी से, तेरा मेरा निर्माण सहज, होता है केवल पानी से, पर तुमसे सब भय खाते हैं, पर तुमसे सब भय खाते हैं, पर प्रीति बढ़ाते हैं मुझसे। हे उदधि जलधि हे महाधीर, तुम हो अगाध मैं अल्पनीर। अगली कविता बचपन को याद करते हुए, शीर्षक है बचपन की राहों में। बचपन की राहों में, गलियों चौराहों में, कुछ साथी रूठ गए, कुछ साथी छूट गए। ढूंढे उनको आंखें, ढूंढे उनको आंखें, कोमल मन की फांकें, पर सिकता कड़ से वे, पर सिकता कण से वे मुट्ठी से फिसल गए। बचपन की राहों में कुछ साथी छूट गए। जब याद कभी आए, जब याद कभी आए, बादल दिल में छाए, बेचैन निगाहों से कुछ आंसू लुढ़क गए। बचपन की राहों में कुछ साथी छूट गए। चांदी सी वो रातें, चांदी सी वो रातें, प्यारी प्यारी बातें,
भौरों के गुंजन सा मधुरस वे भूल गए, बचपन की राहों में कुछ साथी छूट गए। खोजू गलियां गलियां, नाजुक सी वे कलियां, पर मिले न कोई अब, सब नाता तोड़ गए, बचपन की राहों में कुछ साथी छूट गए। अगली कविता है, शीर्षक है अब शाम हो रही है, जीवन की शाम हो रही है। जीवन शुरू हुआ था प्रातः रही निराली, जीवन शुरू हुआ था प्रातः रही निराली, मकरंद उड़ रहे थे, खुशबू भरी थी डाली, भरती रही हथेली सुख साधनों से सारी, भरती रही हथेली सुख साधनों से सारी, बढ़ती रही खुशी थी दिल का उछाह भारी, रंगीन पुष्प सारे मेरी पहुंच के भीतर, रंगीन पुष्प सारे मेरी पहुंच के भीतर, फिर उड़ रही गगन में दिल कल्पना में था तर, मन चेतना की डोर पर अब बदल रही है, अब शाम हो रही है, अब शाम हो रही है। यादों के गह्वरों में झांकू निरत अकेली, यादों के गह्वरों में झांकू निरत अकेली, कुछ छवि निरत रही हूँ जो कर रही ठिठोली, अब खिलखिला रही है जो थी खुशी सुबह की, अब खिलखिला रही है जो थी खुशी सुबह की, कुछ यूं महक रही है जैसे महक कली की, अनगढ़े से सुख थे कुछ अनगढ़ी सी बातें, सपने में बीतता दिन फिर खिलखिलाती रातें, आएगा क्या पलट वे, कुछ सोच यूं रही है, अब शाम हो रही है, अब शाम हो रही है। धीरे से झर गए अब मन के पराग कण भी, जो सुरभि थी मनोहर फिर गूंजते भ्रमर भी, उन मधुर बोलियों की ध्वनि दूर हो गई है, कड़वाहटें अचानक अब पास आ गई हैं, विधि की विडंबना है मन हो गया अकेला, विधि की विडंबना है मन हो गया अकेला, वे दिन विदा हुए अब फिर छूट गया मेला, अब खोल कर गठरिया को याद बिन रही है, अब शाम हो रही है, अब शाम हो रही है। एक और कविता जिंदगी की ही, कि जिंदगी दुख की नदी है, शीर्षक है जिंदगी दुख की नदी है, निभाता साथ है दुख ही, छोड़कर ये नहीं जाता, क्षणिक जब सुख कभी मिलता तुरंत यह भाग कर आता, रहे हर पल बना छाया, प्रीत जीवन से लगी है, जिंदगी दुख की नदी है, जिंदगी दुख की नदी है। दर्द में जब उमड़ता दिल लहर बन साथ वो लेता, अगर मुस्कान फैली तो उदासी भी बढ़ा देता, निभाता सर्वदा रिश्ते बहारें भी व्यथा की हैं, जिंदगी दुख की नदी है। फुहारे जब पड़ी कोमल शूल बनकर चूहा दिल में, मिली मंजिल सफलता की झकोरे डोलती दिल में, यही तो काम इसका है, नहीं कोई ये ठगी है, जिंदगी दुख की नदी है। नहीं पदचिन्ह मिलते हैं सुखों के राह में, केवल आंसुओं से भरा जीवन नहीं रहता सदा, केवल खुशी आती मगर पल भर, खुशी आती मगर पल भर, कहो किसकी ये सगी है, जिंदगी
जिंदगी दुख की नदी है, जिंदगी दुख की नदी है। धन्यवाद।